अबूतोलोन इंडिकम अतीबला एक औषधीय पौधा है जिसका उपयोग आयुर्वेद में किया जाता है। इसमें सूजनरोधी, एंटीओक्सीडेंट, यकृत सुरक्षात्मक और मूत्रवर्धक गुण होते हैं। यह खांसी, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, गठिया, त्वचा रोग और घाव भरने में लाभदायक है। इसका उपयोग शारीरिक शक्ति बढ़ाने, रोग प्रतिरोधक क्षमता सुधारने और लिवर को स्वस्थ रखने के लिए भी किया जाता है।